बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल बर्ड सोसाइटी इन्फॉर्मेशन। तो दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में ये जो चूज़े आपको नज़र आ रहे हैं ये सब के सब फॉर सेल हैं। शहबाज भाई के ये चूज़े हैं, लाहौर से इनका ताल्लुक़ है। तो माशाल्लाह चूज़े इसी मादी के हैं, चीनी मादी के। साथ इनके जो मुर्गा है वो मेरे ख्याल से लाखा मुर्गा, इन्होंने मुझे अलग से तस्वीर सेंड की थी। तो दोस्तों ये सब माशाल्लाह आप देख सकते हैं हेल्थी चूज़े हैं और एक्टिव हैं। एज इनकी 20 डेज़ से ऊपर है और ये फॉर सेल हैं। जिस भाई ने लेने हैं वो रब्ता कर सकता है, नंबर मैं टाइटल में दे दूँगा। तो आप व्हाट्सएप के ऊपर या फ़ोन कॉल करके भी पता कर सकते हैं। तो जिसको लेने हो वही कॉल करें। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।